आज मेरे पास एक फ़ोन आया है फिर से पोको का X2। इसमें प्रॉब्लम क्या है देखिए। कैमरा जब ऑन कर रहे हैं स्टिल कांट कनेक्ट टू कैमरा, ट्राई रीस्टार्टिंग योर डिवाइस, ये प्रॉब्लम आ रहा है। उसके बाद फिर इसमें साउंड भी नहीं बज रहा है, साउंड की भी प्रॉब्लम है, चार्जिंग की भी प्रॉब्लम है। कभी कभी चार्ज लेता है फ़ोन, कभी कभी नहीं लेता है। और जब फ़ोन पे बात होती है तो इधर से माइक से आवाज़ भी नहीं जाती है। तो बहुत सारा प्रॉब्लम है। ये वीडियो हमने इसलिए बनाया कि जो टेक्नीशियन भाई लोग जो जान रहे हैं वो तो ऑलरेडी वर्क कर ही रहे हैं, ये तो कॉमन फॉल्ट है। लेकिन जो नहीं जान रहे हैं उनके लिए है ये कि कम से कम समझ ले कि क्या है, इधर उधर हिट ना मारे। ये CPU का फॉल्ट है जो कॉमन फॉल्ट रहता है, बॉल इसकी ड्राई हो जाती है। चलिए इसको रिपेयर करते हैं, बनाने की कोशिश करते हैं। मैंने इसमें CPU रिफिक्स किया है, देखिए सेट। ये देखिए, पहले इसका रिंगटोन चेक करते हैं। ये देखिए, साउंड प्रॉब्लम था वो ठीक हो गया। उसके बाद इसका कैमरा का प्रॉब्लम था, ये देखिए फ्रंट कैमरा वो भी आ रहा है।